ये वाला। वाह, ये देखो कितना सारा टॉयस है हमारे पास। यहाँ पे देखो, ये देखो ट्रैक्टर के ऊपर क्या बैठा है, लायन बैठा है। और ये देखो, देखो कितनी सुंदर स्कूटर है, नाइस। और ये देखो क्या है मेरे पास, सुपर बाइक भी है। और देखो इस पे स्पाइडरमैन बैठा है, वाह नाइस। और देखो ये क्या है, जेसीबी है, वाह। देखो जेसीबी के सामने क्या है, किसान भी है। और ये देखो क्या है, हेलीकॉप्टर। और ये क्या है यहाँ पे देखो, इसे देखो जेब्रा भी है। चलो जेब्रा को यहाँ रख देते हैं। और चलो, और क्या है मेरे पास, ये देखो छोटी जेसीबी भी है। चलो इसे भी यहाँ रख देते हैं। चलो इसे भी यहाँ रख दिया हमने। और क्या है, चलो इस पे ट्रैक्टर पे देखो लायन बैठा हुआ है। चलो ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं यहाँ, यहाँ पे ट्रैक्टर को रख देते हैं। ओह नाइस। और क्या है, ये देखो छोटा ट्रैक्टर। चलो छोटा ट्रैक्टर पे इसको रख देते हैं। ये देखो इस पे रख दिया मैंने। और इसे भी रख देते हैं, तोता को। चलो अब लेकर चलते हैं, इसे भी यहाँ रख देते हैं। और क्या है, वाह रेसिंग कार, दो दो रेसिंग कार है मेरे पास। चलो रेसिंग कार को चला कर दिखाता हूँ। वाह नाइस। चलो इसे भी यहाँ रख दिया मैंने। और क्या है, ये देखो वाइट कलर का, देखो कितना सुंदर एरोप्लेन है मेरे पास। चलो इसे भी चलाते हैं, वाह। चलो इसे भी मैंने उड़ा दिया।